na mga sundari di wasabi ko bismillah. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina maulana Muhammadin wa barik wa sallim. Salatu wa salam alayka ya Rasulullah. Ma'azzaz, ulama-i kiram, wa hazirin-e majlis, उसको बताने की जरूरत नहीं, आप हजरात अच्छे तरीके से वाकिफ हैं। क्योंकि आज अगर कुर्बानियां पेश की हैं, बहुत सारी कुर्बानियों के बाद जहां औरों का नाम लेकर के हिंदुस्तान की आजादी के तराने गाते हैं, वही में जब उसरा को कलमदान दिया गया, उनके लिए मिनिस्ट्री दी गई, उनके लिए उसको अच्छे तरीके से निभाना जानता हो तो ये कर्नाटक की हुकूमत का यह हक बनता है कि तनवीर सेठ के लिए उनके लायक जो कलमदान समझें उन्हें देना चाहिए। मैं कांग्रेस के जो हाईकमान है उससे मैं अपनी तरफ से और जितने लोग हाजिर हैं मैं उनकी तरफ से ये पैगाम देना चाहता हूं कि आप तनवीर सेठ के लिए ऐसा कलमदान दें कि जिसके अंदर उस मिनिस्ट्री को उस ओहदे को लेने के बाद संभालने की सलाहियत हो। मैं कर्नाटक हुकूमत से मैं अपनी तरफ से पैगाम देना चाहता हूं कि जहां औरों के लिए कलमदान बट रहे हैं उसमें तनवीर सेठ को भी मिनिस्ट्री मिलनी चाहिए। तो लिहाजा इसी पैगाम को हुकूमत मुनक्किद की गई है। मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी आवाज कर्नाटक हुकूमत तक पहुंचेगी और मैं उम्मीद करता हूं। मौजूद उलमा इकराम, अमायदीन शहर, उसके अतराफ व अकनाफ, मंडिया पूर और इसी तरह चामराजनगर, यहाँ के अहम अहम नुमाइंदे इस वक्त इस इजलास के दरमियान में मौजूद हैं। बातें तो हमारे सामने हजरत मौलाना ने, इनायतुल्लाह साहब ने बड़े अच्छे अंदाज से रखी हैं। मुख्तसरन मुद्दे पर के मुद्दे की बात मैं आप हजरात के सामने अर्ज करूंगा। आज ये इस वक्त हम जो जमा हुए हैं इसका आखिर मकसद क्या है? क्योंकि मैं और आप बल्कि सारा मुल्क ये जानता है कि इस वक्त मुल्क के हालात किस दर पर खड़े हुए हैं। सियासी एतबार से मुल्क बहुत पीछे जा रहा है और हर तबके का शख्स परेशान है और हर आदमी चाहे हिंदू हो या मुसलमान हो हर एक एक बदलाव चाहता है कि मुल्क के अंदर किस तरह सुधार आ जाए। और इसी को लेकर मुख्तलिफ रियासतों के अंदर मुख्तलिफ जहनियत रखने वाली पार्टियां आपस में मुत्तहिद होकर इलेक्शन लड़ रही हैं और जिसका अब हाल में जो नतीजा 5 रियासतों के जो इलेक्शन हुए वो हमारे मुल्क के खानूनदान और हलमदान के अंदर नहीं रहेगी तब तक मुल्क ये सेकुलर नहीं बनेगा।
فکر نادام مصیبت آنے والی ہے تیری برپادیوں کے مشورے نے آسمانوں میں نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں نہ کہتے ہوئے میں ہمارے منڈیا کے آئے ہوئے مہمان حضرت مولانا حامد الحسن صاحب جمعیت علماء ہند شاہ منڈیا کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ یہاں پر آئیں اور مختصر انداز میں ہمیں آگاہ کریں السلام علیکم اور خصوصی مہمان آئے ہوئے فادر محترم اور دیگر اضلاع کے ذمہ دار حضرات آپ تمام حضرات اچھی طریقے سے واقف ہیں کہ ہم اس وقت اس لیے جمع ہوئے ہیں تو میرے سے آگے جو دو مختلف حضرات آئے انہوں نے تفصیل سے آپ حضرات کے سامنے بات رکھی کہ الحمدللہ کیونکہ ہمارے تربیت سے سارے کرناٹک ہی نہیں سارے ہندوستان کے جانے مانے ہوئے ایک شیر کے بیٹے یعنی الحاج عزیز سے مرحوم کے فرزند ہیں اور ان کو جب بھی جو ذمہ داری دی گئی بڑے اچھے طریقے سے نبھایا گیا اور انہوں نے ہر ایک کے ساتھ اقلیت کے ساتھ اکثریت کے ساتھ محنتی کے ساتھ سب کے ساتھ جو ہے بڑا اچھا سلوک کیا بہت اچھا جو ہے رویہ رہا ان کا اور اچھی محنت کی اچھی کوشش کی سنے بلو پہنچنے کے بعد بھی جو ہے ایسے ویسے کپڑے پہن کے جاتے تھے ہر ایک جو ایک ہی لباس جو شرم و حیا سے تھکا ہوا ہو اس کو لاگو کیا الحمدللہ آج جو چل رہا ہے ಎಲ್ಲ ಗಣ್ಯ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳೇ ಮತ್ತು ನನ್ನ ಪ್ರಿಯರೇ ಈಗಾಗಲೇ ನೀವು ಹಲವಾರು ಭಾಷಣಗಳನ್ನು ಕೇಳಿದ್ದೀರಿ ನಾಲ್ಕು ಗಂಟೆಗೆ ಪ್ರೊಟೆಸ್ಟ್ ಮಾರ್ಚ್ ಸಹ ಇದ್ದು ಒಂದೇ ಒಂದು ಉದ್ದೇಶ ನಮ್ಮ ಶ್ರೀ ತನ್ವೀರ್ ಸೇಠ್ ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ಮಿನಿಸ್ಟೀರಿಯಲ್ ವರ್ಕ್ ಸಿಗಬೇಕೆಂದು ನಾನು ಕ್ರೈಸ್ತ ಧರ್ಮದ ವತಿಯಿಂದ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರ ವತಿಯಿಂದ ನಾನು ಸರ್ಕಾರವನ್ನು ಆಗ್ರಹಿಸುತ್ತೇನೆ ಶ್ರೀ ತನ್ವೀರ್ ಸೇಠ್ ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ಮಿನಿಸ್ಟೀರಿಯಲ್ ಬರ್ತ್ ಸಿಗಬೇಕೆಂದು ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ರಾಹುಲ್ ಗಾಂಧಿ ಹಾಗೂ ಸೋನಿಯಾ ಗಾಂಧಿ ಎಲ್ಲ ವರಿಷ್ಠರಿಗೆ ನನ್ನ ಕಳಕಳಿಯ ಮನವಿ ಏಕೆಂದರೆ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಮೈಸೂರಲ್ಲಿ ನಾನು ಮೂಲತಃ ಮಂಗಳೂರಿನವನು ಆದರೆ ಮೈಸೂರಲ್ಲಿ ಕಳೆದ 25-30 ವರ್ಷಗಳಿದ್ದೇನೆ ನಮ್ಮದು ಪುಷ್ಪಾಶ್ರಮ ಧ್ಯಾನವನ ಲೈಬ್ರರಿ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ ಸುಮಾರು 50 ವರ್ಷಗಳಿಂದ ನಾವು ಇಲ್ಲಿದ್ದೇವೆ ಅಜ್ಜಿ ಸೇಠ್ ಅವರ ಮಗ ತನ್ವೀರ್ ಸೇಠ್ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಪರಿಚಯ ನಾನು ಸಹ ಪುಷ್ಪಾಶ್ರಮದ ಸುಧೀರನಾಗಿದ್ದಾಗ ನಾನು ಹಲವಾರು ಅಂಶಗಳಿಗೆ ಶ್ರೀ ತನ್ವೀರ್ ಸೇಠ್ರನ್ನು ನಾನು ಆಮಂತ್ರಿಸಿದ್ದೇನೆ ಅವರು ಬಂದು ಪುಷ್ಪಾಶ್ರಮದ ಬಗ್ಗೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಮಾತನಾಡಿದ್ದಾರೆ ನಮಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಮೊನ್ನೆ ತಾನೇ ಇವರು ಪುನಃ ಇಲೆಕ್ಷನ್ ಆಗುವ ಮುಂಚೆ ಇನ್ನೊಂದು ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಭಾಗವಹಿಸಿದ್ದೆವು ಆದ್ದರಿಂದ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಅವರು ಸಹಾಯ ಮಾಡುತ್ತಾರೆ ಅವರು ಕಳೆದ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಎಜುಕೇಷನ್ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಆಗಿದ್ದಾಗ ಸಹ ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಆದ್ದರಿಂದ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ವತಿಯಿಂದ ನಮ್ಮ ಕ್ರೈಸ್ತ ಧರ್ಮದ ವತಿಯಿಂದ ನಾನು ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ನಮ್ಮ ಸರ್ಕಾರವನ್ನು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಮುಖಂಡರನ್ನು ಆಗ್ರಹಿಸುತ್ತೇನೆ ನಮ್ಮ ಶ್ರೀ ತನ್ವೀರ್ ಸೇಠ್ರಿಗೆ ಒಂದು ಮಿನಿಸ್ಟೀರಿಯಲ್ ವರ್ಕ್ ಕೊಟ್ಟು ಅವರಿಗೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಮಾಡಲು ಬೇಕಾದ ಎಲ್ಲ ಅವಕಾಶಗಳನ್ನು ಕಲ್ಪಿಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕೆಂದು مسلمان کانگریس کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دیے ہیں اور اس کا جو حق ملنا چاہیے تھا مسلمانوں کو حق آج تک کما حق ہو نہیں مل سکا اس بات کا افسوس ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آج کل کے جو حالات ہیں ان حالات کے پیش نظر پچھلے جو 5 سال گزرے ہیں کرناٹک میں کانگریس کی حکومت رہی ہے جو ایم ایل اے کو جیت کر آئے ہیں اس اعتبار سے مسلمانوں کی نمائندگی تو کم رہی لیکن مجموعی طور پر
उनकी हुकूमत को कामयाब हुकूमत कहा जाएगा। अब जो इस साल जो इलेक्शन हुआ कर्नाटक का, ये सारे लोग जानते हैं, मुसलमान भी जानते हैं, गैर मुस्लिम भी जानते हैं, ईसाई भी जानते हैं, और खुद हुकूमत के अहबाब ये भी जो है इस बात के कहने पर मजबूर हैं कि इस मरतबा तकरीबन ये मुसलमानों की अक्सरियत, मुसलमानों की मेजॉरिटी कांग्रेस का साथ दिए है, जिसकी वजह से आज जो है कांग्रेस और जनता दल मखलूत हुकूमत का सर इख्तदार है। आज का एक प्रोग्राम मुसलमानों की वजारत ने पिछले जमाने में इस जमाने कांग्रेस ने क्या क्या है कौन, और हमेशा में वफादार नहीं रहे, जहां उम्मत के विकास पर जख्म पहुंचा, बाबरी मस्जिद की डिमालिश हुई, वो आज तक सेंटर में हमने कांग्रेस को सर उठाने नहीं दिया। माफी चाहता हूं मौलाना सकामुल्लाह साहब से, जहां बाबरी मस्जिद को शहीद करने वाले 80% कांग्रेसी थे, जिसमें न समा पाऊ था, उन्हें खड़कर इसने डिमालिश कराई, जहां इन्होंने डिमालिश कराई तो मुसलमानों ने कांग्रेस से हाथ उठा लिया, और जब मुसलमानों ने कांग्रेस से हाथ उठाया तो आज तक ऐवान के अंदर नहीं पहुंच सकी। हां मनमोहन सिंह पहुंचे थे, लेकिन साझेदारी के साथ सिंगल पार्टी के साथ नहीं पहुंचे। हाजरी मुसलमान किसी के गुलाम नहीं है, और मुसलमान किसी के पास भी नहीं मांगता, मुसलमान अपना हक मांगता है, और हक को लो नहीं तो उसे छीनो। अगर ये इतनी हिम्मत नहीं है तो घर में आराम से बैठे रहो। मुसलमान हक देना भी जानता है, छीनना भी जानता है। एक मुसलमान नहीं सताया जा रहा है, असलियत के कितने लोग इस मुल्क के अंदर सताए जा रहे हैं, जिसमें ईसाई भी चल रही है। हाजरीन इकराम, मुझे सियासत से दूर का भी वास्ता नहीं है, और मैं सियासी आदमी नहीं हूं, और मैं जहां मेरा वास्ता मेरे बुजुर्गों के साथ है वही सियासतदान बुजुर्गों के साथ भी रहा है, लेकिन कभी मैंने अपने आप को सियासी आदमी नहीं किया। अल्लाह का करम है, और जब भी बोलता हूं सही बोलता हूं, शरण को फूल समझना मुझे नहीं आता, घटा को सुख समझना मेरा उसको नहीं, मेरी जबान ने अगर कोई फेक हो गया तो ये जरा करूंगा कि मेरी भूल नहीं। हर जमाने में हर गांव में अजीज शेख साहब जैसे लीडर को ये कांग्रेस हुकूमत 2 साल से ज्यादा वजारत का रहने नहीं दी। हर बार कैबिनेट में तब्दीली होती रही, 5 मरतबा वजीर रहे तो 5 मरतबा भी देर साहब 2-4 दिन को ड्रॉप किया गया, ये इनकी चाल है। खाली फिरका परस्तों से डराना, मुसलमानों के वोट लेना, अब हमें डरने वाले नहीं है। बहुत कुर्बानियां दे चुकी है उम्मत, कुर्बानियों को बहुत दे चुकी है, ये हमारी कुर्बानियां अब हमें हौसला दिलाई है, ट्राई है, हमारी कुर्बानियां हमें हौसला दिलाती है, हमें बहादुर बनाती है, और सियासत मुसलमानों की मालिक नहीं है,
हमारा मालिक तो ऊपर है जो हम सबको पाल रहा है, मालिक उनके लिए जो सियासत के बलबोते पर जीते थे। मुसलमान सियासत के बलबोते पर नहीं जीता, कोई नहीं है। मुसलमान अपना काम करता रहेगा, कलमे तौहीद को लोगों के सामने बुलंद करता रहेगा, और कलमे तौहीद को बुलंद करने में किसी से मायूस नहीं होगा। इनका जो हक है, अभी बहुत सारों ने अपने जबान पर कहा कि सेठ साहब के लिए असल जो है उनका हक जो है वो हक होना चाहिए, हक की तड़प के लिए और इनका हक हासिल करने के लिए उन्होंने तो दरकिनार। लेकिन मुसलमानों की बड़ी जमात, मुसलमानों के साथ गैरों की भी जमात, बहुत सारे अफराद मिले जुले बैठे हुए, सबकी एक ही पुकार है कि बहुत बड़ा नुकसान हमारा हुआ है। वो नुकसान ये है कि मिनिस्ट्री जनाब अलहारे शेख साहब को मिलना चाहिए था, वो हकदार थे, उनको मिलना चाहिए था, और न मिलने के सबब से मामला ये है आज मुसलमान के मुसलमान, मुसलमानों के अलावा गैर भी वो बहुत ही दुख सजा है, गम में मुबतला है कि किसी हाल से जो है इनका जो हक इनको मिलना है।